नमस्कार। आज पुणी गोटे ओडिया ऑथेंटिक रेसिपी नहीं कि हाजिर हो जाइए। आज आम तैयारी करबा छेना खीरी किंबा छेना खीरा तैयारी करबा बहुत ही सहज। आपण तो चाउल खीरी बहुत थर खाई ना, बन कि देखु ये छेना खीरी निश्चित भाव में आपन को पसंद आसब। तो चलतु देरी नक वीडियो स्टार्ट करवा। छेना खीरी बनाया एठारे नहीं मु गोटे लिटर क्षीर सबुठ प्रथम छेना तैयारी करनबा। छेना तैयारी करने मुझे पैकेट क्षीर व्यवहार करछि। आपण जदि गाय क्षीर अच्छी ताहले तो आउरी बढ़िया फुल फैट क्षीर ही व्यवहार करंतु। छेना भल क्वांटिटी बाहर। तो सबुठ प्रथम ना गोटे मोटा बेस मु कढ़ई नहीं तादे आम क्षीर ट्रांसफर करनबा। आज मो क्षीर छिंडियापाई विनेगर यूज करछि। आपण जदि नेंबू अच्छी ताहले नेंबू भी यूज करें। सबुठ प्रथम आम कौन करनबा गोटे छोट बाउल रे आम 4 ରୁ 5 बड़ चामच विनेगर नवा। विनेगर को केबे भी डायरेक्ट आपण क्षीर रे पकेकी छेना छिंडेबेनी, अल्प टिके पानी मिसई नबा 6 ରୁ 7 बड़ चामच। आ अल्प अल्प आम जिते क्षीर गरम ही आसब ना विनेगर मिक्सचर दबा। आ देखो केते बढ़िया कि आम छेना छिंडी गला। केबे भी डायरेक्ट विनेगर देबेनी, नहने आपणकर छेना ना सॉफ्ट जा होबा जगह हार्ड हो। अल्प अल्प विनेगर मिक्सचर दिंतु आ छेना को बढ़िया कि छिंडे नियंतु। क्षीर को छिंडेला समय ये टिप्स गुड़ा मन रखिए, आपणकर छेना ना बहुत ही सॉफ्ट हम। ये देखो छेना छिंडी गला सांगे सांगे आम गोटे जाली हेल्प रे तांको छांकी नबा। एटी सांगे सांगे छांकी नबा, किछि समय पर्यंत छाड़बानी, नहने ना से पानी रे रहीकिना आमर छेना गुड़ा टाइट हो। मु सांगे सांगे एटी गोटे छांका हेल्प रे छांकी नौची। आउ नॉर्मल पानी रे आकु आमे 2 ରୁ 3 थर धोई नबा। ताहा द्वारा कौन हम ना जो विनेगर स्मेल थाए ना सेटा रिमूव हो। नेंबू रस सहित भी आपड़ सेम मेथड फॉलो करंतु। आ छेना छिंडे नियंतु। एडी देखंतु मु चामच हेल्प रे ताकु थरे खेले नौची। आउ थरे आकु पानी रे धोई नबा। नॉर्मल रूम टेम्परेचर रे हम पानी रहबा कथा। छेना हमर तैयारी हे गलानी। देखंतु कितने सॉफ्ट आ कणिया छेना रेडी हेची। एटी पाखा पाखी वेट एटलीस्ट 300 ରୁ 350 ग्राम अच्छी। कहीं गोटे लिटर पैकेट क्षीर रू आराम रे 300 ରୁ 350 ग्राम छेना बाहरी जीवो। एबे आमे छेना खीरा बनेबा। छेना खीरी बनेया पाई राबड़ी रो टेक्सचर आसे पाई मु एठी नेची 700 ml गाय क्षीर। सबुठ प्रथम आमे मीडियम फ्लेम रे 5 मिनिट क्षीर को भल भाव में फुटे निबा। जेमिति आम क्षीर फुटे आसा स्टार्ट हो जीवना से स्टेज रे आमे फ्लेम को करबा लो। तादरे किछि दे देबा सैफ्रन, छेचा हेतिबा अळेइच। अळेइच सैफ्रन दबा टोटली ऑप्शनल अच्छी। छेचा हेतिबा अळेइच निश्चित भाव में देबे, कहीं ता फ्लेवरटा आम छेना खीरी रे बढ़िया आसब। 3 ରୁ 4 बड़ चामच एटी चीनी दे दूची। जेहेतु आम एटी क्षीर को ना अधा पर्यंत मारी नबा। मारले ता जो मीठा अंश आसे ना क्षीर आपड़ से जानते क्षीर को मारे तो आहरी मीठा अंश आसब। तो निजे टेस्ट अकॉर्डिंग आपड़ मीठा एटी कम बेसी दे पारे। एबे आधरे मैं ऐड करनो छी गोटे पिंच लुण। लुण पकेले को भी मीठा जिनस तार टेस्टा पूरा बैलेंस हो जाए। आ मीठा टेस्टा आहरी बढ़िया कि आसे। चीनी पकेला परे मु 5 मिनिट आको आहरी लो फ्लेम रे कुक करनी थी। एट देखो आमर अधा अधि रिड्यूस हो गलानी क्षीर। एबे आधरे छेना ऐड करना। छेना पके सारा परे आहरी 5 ରୁ 6 मिनिट लो फ्लेम रे ताको आमे कुक करनबा। एट देखंतु क्षीर आमर हल्का रिड्यूस होगी गाढ़ा हो गलानी। एबे आधरे कटा हेतिबा आलमंड्स आउ काजू आउ किछि बतरा हेतु किशमिश में ऐड करनोची। आपण चाहिए तो ये ड्राई फ्रूट्स को घी रे भाजिकी भी दे पारिबे, किंतु मु किशमिश को बतुरे की देथिली ना तार टेस्टा आउरी बढ़िया आसतिला। तो लास्ट रे आमे ड्राई फ्रूट्स दे दबा। तैयारी हो गला आम छेना खीरा कि छेना खीरी। देखिले तो ये छेना खीरी केते सहज रे तैयारी हो गला, ता पुणी मात्र 2टी सामग्री रे। मु लास्ट रे किछि ड्राई फ्रूट्स केसर रे देकी ताकू गार्निश करनोची। जेहेतु मु ए छेना खीरी को रथ यात्रा रे प्रस्तुत करथिली, आगे श्री जगन्नाथ महाप्रभु को अर्पण करी तापर जाइंकी प्रसाद को आमे ग्रहण करिबा। तो तैयारी हो गला आम ऑथेंटिक ओडिया स्टाइल छेना खीरी। जदि आपको वीडियो पसंद आसियो तो वीडियो को लाइक करबा जमार भूलिबानी। जय जगन्नाथ।